अरे भाई, फ्रिज खुला है, मतलब आज किसी की छुट्टी होने वाली है। मैं दारू हूँ, लोग मुझे पीकर रोते हैं, फिर भी दोष मुझे देते हैं। मैं बच्चों के लिए हूँ, फिर भी सबसे पहले मुझे ही भूल जाते हैं। मुझे हर चीज पे डाल देते हैं, इज्जत नाम की कोई चीज नहीं। सबसे जरूरी मैं हूँ, लेकिन सबसे कम मुझे याद किया जाता है। मीठा हूँ ना, इसलिए सब मुझे ही चुनते हैं। आदमी भी हमारी तरह है, जो चाहिए उसे छोड़ के जो चमकता है वही उठा लेता है।